हेलो फ्रेंड्स, मैंने ये सिप्लोप्लादी, त्रिकटु और स्वाज़ारी ये 3 पैकेट मंगा के रख रखे हैं और तीनों को मैंने एक डिब्बे में मिक्स करके रख दिया है। और अब मैंने मिलाया है 1 चम्मच ले लिया है वो तीनों का मिश्रण और इसमें मिलाऊंगी मैं शहद 2 चम्मच शहद मिलाऊंगी। जितना आप चून लेते हैं उसका दुगना इसमें आप शहद मिला लीजिए। और इस मिश्रण को ये मतलब खांसी जुकाम दोनों में, सर्दी वगैरह हो, आपको खांसी बहुत ज़्यादा सा हो रही हो जो सही नहीं हो रही हो, उसमें आप इसको दे सकते हैं। थोड़ा थोड़ा सा खाइए सुबह दोपहर शाम। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर करें।